So hello and welcome back to Management Nazaria. A subscriber of Management Nazaria had requested to make videos on topic of quantitative methods which will be applicable on managerial basis. Theek hai, quantitative methods are basically some mathematics or some form of formulas or statistics which are being used by managers to predict, analyze the environment, the situation. Okay, so for this I will be using my laptop, jisse main refer karke aapko cheezon ko samjhaungi. Okay, see, now understand this thing very clearly. We are going to talk about many things in this video, and ye jo topic hai of quantitative methods, this is not going to end in one video. मतलब एक वीडियो में ये नहीं खत्म होने वाला है. It is a very vast topic. In fact, it's a complete subject for students who are into MBA. जो MBA कर रहे हैं उनके लिए ये एक बहुत ही important subject है, I guess. मैंने MBA नहीं किया है. I have completed the course of Masters in Commerce in Business Management, wherein you don't have these things. So I myself will be understanding it, learning it, and then explaining it to you. ठीक है, तो हो सकता है videos थोड़ी late आए या frequency इतनी फटाफट ना हो, because I'll take time. ठीक है, तो now this is the first video, and as of the first video, I feel कि आपको कुछ concepts पता होनी चाहिए. So your first one is your descriptive model. Now what is your descriptive model? Now if you have a pen and a notebook, please write it down for your reference in case you are also a newcomer like me. ठीक है, so descriptive model, models which are used to describe the behavior of a system based on data. Models which are used to describe the behavior of a system based on data. See, now understand. Models क्या होते हैं? बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे models होते हैं जो बहुत सारे लोग अपने अपने perspective और study के हिसाब से देते हैं, जिसके basis पे हम management की study कर पाते हैं या चीजों को analyze कर पाते हैं, समझ पाते हैं. तो बहुत सारे तरीकों के मॉडल्स होते हैं. डिस्क्रिप्टिव मॉडल का मतलब ये है कि वो चीज जो उस इंसान के जैसे, नाउ टेक एन एग्जांपल, वी ऑल आर इंडिविजुअल्स, हम सबका एक अलग बिहेवियर होता है, एक अलग तरीके का चीजों को रिस्पॉन्ड करने का तरीका होता है. इन द सेम मैनर एज ह्यूमंस देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ मॉडल, एंड द डिस्क्रिप्टिव फॉर्म as to what is the model about, how is it going to work, the system, the behavior, ये सारा कुछ जो चीज describe करता है, that is known as your descriptive model. Then you have descriptive statistics. Now what is statistics? Statistics, जब ये word आप सुनते हो, you have some numbers playing behind your mind, right? कुछ numbers होते हैं जो play कर रहे होते हैं. So descriptive model can be described as it is concerned with the analysis and synthesis of data so that better description of situation can be done. ठीक है, descriptive, पहली बात तो ये कि वो statistical form में है, मतलब वो numerical form में है. तो जब कोई चीज एक numerical form में होती है तो उसको समझने के लिए हमें पहले सभी डेटा को अलग करना होता है, उसे हमें अलग अलग लॉट्स में डिवाइड करना होता है. फॉर एग्जाम्पल, आप किसी एक छोटे प्लेस का ये जानना चाह रहे हो कि वहां का एजुकेटेड पीपल कितने हैं, अनएजुकेटेड कितने हैं, उसमें मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, एंड प्लस उस सिटी में कितने मेल और कितने फीमेल एग्जिस्ट करते हैं. और अगर नंबर्स दिया है, अगर आप उसको ठीक से स्ट्रेटेजिकली डिस्क्राइब नहीं करोगे, उसको डिस्क्रीट नहीं करोगे, अलग अलग नहीं करोगे, तो आप कैसे डिस्क्राइब कर पाओगे कि व्हाट इज एक्चुअली द मॉडल ऑफ द डेटा, आई मीन द मॉरल ऑफ द डेटा.
क्या सीख पा रहे हो, क्या अर्क निकाल पा रहे हो, तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा, उसके लिए आपको डेटा को डिस्क्राइब करना होगा, विच इज नोन एज योर डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। ओके, देन यू हैव योर एक्सप्लेनेटरी मॉडल। एक्सप्लेनेटरी मॉडल, द नेम इटसेल्फ इज बेसिकली सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। सी, मॉडल्स विच आर यूज टू एक्सप्लेन बिहेवियर ऑफ अ सिस्टम बाय एस्टैब्लिशिंग रिलेशनशिप बिटवीन इट्स कंपोनेंट्स। ओके, सो सच मॉडल्स दैट एस्टैब्लिश अ रिलेशनशिप, ठीक है, मतलब वो इंटरलिंक्ड है एक दूसरे से, दे हैव अ रिलेशनशिप, बिकॉज ऑफ दिस दीज थिंग्स आर अकरिंग लाइक दैट। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल द प्राइस ऑफ शुगर वॉज ₹10 बिफोर, 10 per kg, एंड नाउ इट हैज यू नो इंक्रीज बाय 2, दैट इज नाउ पहले ₹10 था, अब ₹12 kg है, तो क्या होगा, डिमांड्स हैम्पर होंगे, लोगों का उसको खरीदने का तरीका रवैया बदलेगा, तो क्या होगा, इट हैज अ रिलेशनशिप, एज द प्राइस वेंट अप द डिमांड्स ऑल्सो गॉट अफेक्टेड, राइट, सो दैट इज बेसिकली योर एक्सप्लेनेटरी मॉडल। देन यू हैव समथिंग नोन एज इंडक्टिव स्टैटिस्टिक्स। नाउ व्हाट इज दिस इंडक्टिव स्टैटिस्टिक्स, इट इज बेसिकली कंसर्न्ड विद द डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक क्राइटेरिया दैट कैन डिराइव इंफॉर्मेशन अबाउट अ ग्रुप ऑफ डेटा बाय एग्जामिनिंग ओनली अ स्मॉल पोर्शन ऑफ दैट ग्रुप। नाउ सी, अगर आपको जानना है कि किसी इलाके में कोई बच्चों का जो ग्रुप है वो कौन सा चिप्स पसंद करता है, वॉट टाइप ऑफ स्नैक्स डज इट प्रेफर, इफ यू वॉन्ट टू नो दैट यू कैन सिंपली गो एंड टेक सैम्पल ऑफ 100 पीपल और 100 किड्स, अंडरस्टैंड वॉट दे वॉन्ट, एंड उससे आप एक कंक्लूजन से आ सकते हो। सच टाइप ऑफ थिंग इज नोन एज योर इंडक्टिव स्टैटिस्टिक्स, जहां पे एक इंफॉर्मेशन के पूरे ग्रुप को आप एग्जामिन कर रहे हो स्मॉल यू नो सैंपल के थ्रू और आप कंक्लूजन पे आ रहे हो। ओके, देन यू हैव ऑपरेशंस रिसर्च, OR, ऑपरेशंस रिसर्च इज अ सब्जेक्ट दैट यू हैव इन योर बैचलर्स डिग्री, इवन आई हैव स्टडीड दिस। सो व्हाट इज इट, इट इज बेसिकली द साइंटिफिक मेथड ऑफ प्रोवाइडिंग एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट विद क्वांटिटेटिव बेसिक्स ऑफ फॉर डिसीजन रिगार्डिंग द ऑपरेशन अंडर कंट्रोल। ओके, सो योर ऑपरेशन रिसर्च इज बेसिकली अ साइंटिफिक मेथड, एक प्रॉपर तरीका होता है, एक प्रॉपर प्रोफोमा होता है जिससे उस मेथड को फॉलो किया जाता है और उस इंफॉर्मेशन को, उस स्टैटिस्टिक्स को, उस क्वांटिटेटिव डेटा को बेसिस बनाया जाता है किसी भी चीज को कंट्रोल करने के लिए या समझने के लिए। इज दैट क्लियर? देन यू हैव समथिंग नोन एज प्रिडिक्टिव मॉडल्स। सी, प्रिडिक्टिव मतलब क्या, हम अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसा होगा, ठीक है, दैट इज नोन एज योर प्रिडिक्टिव मॉडल्स। फॉर एग्जाम्पल नाउ सी, अभी का जो वेदर चल रहा है यू कैन नॉट एक्चुअली से कि अभी बारिश होगा या अभी धूप निकलेगा। नाउ इट इज अ ब्यूटिफुल सनी टाइप का वेदर किया हुआ है, 5 मिनट बाद इट विल स्टार्ट रेनिंग, सो यू कांट प्रिडिक्ट, राइट। सो प्रिडिक्टिव मॉडल्स आर समथिंग वेर इन यू हैव सच थिंग्स, ठीक है, मॉडल्स विच आर यूज टू प्रिडिक्ट द स्टेटस ऑफ अ सिस्टम नियर इन फ्यूचर, ठीक है। तो ऐसे मॉडल्स होते हैं जो आपको हेल्प करते हैं समझने की कि नियर फ्यूचर में क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज हैं ड्यू टू सर्टेन कंडीशंस दैट हैव इवॉल्व्ड, क्या पॉसिबिलिटीज हैं कि ऐसा ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है। यू ऑल नो कि गुजरात में वायु नाम का साइक्लोन आया है ना, उसके कारण वेदर्स में बहुत अप्स एंड डाउन्स चल रहे हैं, सो इट इज प्रेडिक्टेटिव कि हो सकता है कि बारिश और कुछ ठंडी हवाएं महाराष्ट्र वालों को भी मिले, ठीक है, जो कि मिल रही है। तो क्या है, कुछ कंडीशंस, कुछ चीजों के कारण यू आर बीन एबल टू प्रिडिक्ट कि क्या हो सकता है, आप अनुमान लगा सकते हो उस चीज को पढ़ के जान के। देन यू हैव क्वांटिटेटिव टेक्निक्स। नाउ व्हेनेवर यू टॉक अबाउट क्वांटिटेटिव टेक्निक्स इट इज रिलेटेड टू समथिंग लाइक यू नो नंबर्स, स्टैटिस्टिक्स, वेर इन यू आर गोइंग टू स्टडी इट, आप उसको इन डीप पढ़ोगे, जानोगे और उसे फिर इम्प्लीमेंट करोगे,
So write it down in your notebook that quantitative techniques is the name given to a group of statistical operational research techniques. Okay. Now, the next one is your statistical data. Data kya hota hai? Information that has been collected is known as data. It can be in numeric form. It can be in, you know, your whole explanatory form. Right? So, kya bol raha hai? Ki statistical data refers to the numerical description of quantitative aspects of things. These descriptions may be taken from the counts or measurements. ठीक है, ये कहीं से भी लिया जा सकता है. Then you have your statistical decision theory. ठीक है, theory एक तरीका होता है जिसमें किसी चीज को करते हैं. So it is basically concerned with the rules and regulations that you need to follow. So write, statistical decision theory is concerned with the establishment of rules and procedures for choosing the course of action from alternative courses of action under situation uncertainty. Okay. Then you have statistical methods. Now there are various statistical methods that are followed by an organization, by managers. Okay. So what does, you know, this say? It is basically various methods, various devices that are used to analyze things in the environment that has been actually playing. So write down the definition that statistical methods, okay, these methods include all those devices of analysis and synthesis by means of which statistical data are systematically collected and used to explain or describe a given phenomena. Is that clear? If you have not written this, back jaw and again play it. Okay. So this is the key word that I want you to actually know before commencing up with this unit. Okay. There are 5 blocks. We will study them all, and in each block there are 4 units. It's not possible to complete one unit in one video. क्योंकि explain करना है तो video बहुत लंबा हो जाएगा, और अगर video लंबा हो जाएगा तो आप bore हो जाओगे, which is what I don't want. Okay. So I will explain things in parts. Please stay connected to management nazariya. ये पूरा course I'll complete. That's a promise. So I hope you liked the explanation and the way of teaching. कोई भी suggestion हो, you're free to comment below the comment section. That's all for this video. Never stop thinking and keep innovating.